वेलकम टू बैक रियल ज्ञान। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों आप जब भी अपना कीबोर्ड ओपन करते हैं, कभी भी कोई भी यहाँ पे चैट टाइपिंग वगैरह करने के लिए आपका कीबोर्ड ओपन करते हैं और कीबोर्ड में यहाँ पर देख सकते हैं आवाज़ आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं कोई भी टाइप करता हूँ तो आवाज़ आ रही है। अगर आप भी अपने कीबोर्ड की जो भी टाइपिंग है उसमें जो भी बैकग्राउंड आवाज़ आ रही है उसको बंद करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को बिना स्किप के स्टेप बाय स्टेप पूरा जरूर देखना। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें ना, साथ ही लगे बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट करना ताकि मैं अगला कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहले पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको अपने कीबोर्ड की साउंड है उसको बंद करने के लिए आपको क्या करना है, अपना कीबोर्ड यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो चलिए ऐसे मैं अपना कीबोर्ड ओपन करता हूँ। कीबोर्ड ओपन करेंगे, ऊपर की तरफ सेटिंग का ऑप्शन आएगा कीबोर्ड में, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सेटिंग पे क्लिक किया। उसके बाद में सेकंड नंबर एक ऑप्शन आएगा लैंग्वेज के नीचे, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड ऑन कीबोर्ड, इसको सिंपली ऐसे बंद कर देना है। इसको बंद करेंगे आपके कीबोर्ड की जो भी साउंड रहेगा यहाँ पर बंद हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो भी साउंड था यहाँ पे बंद हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आप भी अपने कीबोर्ड का साउंड कुछ इस प्रकार से बंद कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना ताकि मैं अगला कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहले पहुँच सके।